अस्सलाम वालेकुम जी। नुमान भाई कैसे हैं? ठीक है जी। नुमान भाई देखिए, मैं आपके ना बर्ड्स पैक करने लगा हूँ। ये देखें, ये फटकिया बॉक्स है, ये लकड़ी का। ठीक है, मैं पैक करने लगा हूँ। ये देख लीजिए माशाल्लाह, पहला पीस है ये वाला। देखिए माशाल्लाह, हर लिहाज से ओके, जंबो साइज़ में है। बिस्मिल्लाह। ये एक पीस चला गया आपका अंदर। ठीक है, और ये दूसरा पीस है आपका। ये भी देखे माशाल्लाह, हर लिहाज से ओके है। नाखून वगैरह इसके पूरे हैं, पंजे पूरे हैं, हर लिहाज से माशाल्लाह ओके है। ये देख ले माशाल्लाह, हेल्दी एक्टिव है। और ये दूसरा पीस चला गया आपका। ठीक है जी नुमान भाई, ये देख ले माशाल्लाह, तीसरा पीस है। ठीक है, ये बड़ा पीस है पठा। ये मैं डालने लगा हूँ पाइनएप्पल कनौर के। देख ले माशाल्लाह, आँखें बिल्कुल ठीक है। और नाखून वगैरह देख ले माशाल्लाह, हर लिहाज से ओके है। ठीक है, दो पहले बच्चे डाले थे, और ये तीसरा पीस मैं अब बड़े वाला डालने लगा हूँ। ये तीसरा पीस चला गया, तो अब मैं चौथा पीस पकड़ने लगा हूँ। जी नुमान भाई, ये चौथा पीस है। ये देखिए माशाल्लाह, रेड फैक्ट्री में, आंखें चेक कर ले माशाल्लाह, हर लिहाज से ओके है। ठीक है, और ये पंजे वगैरह देख लें, नाखून देख लें, टेल देख लें, माशाल्लाह हर लिहाज से बर्ड्स ओके है। अब ये चौथा पीस मैं डालने लगा हूँ आपका, ये वाला। ठीक है, ये आपके 4 पीस मुकम्मल हो गए हैं। ये देख लें, ये देखिए माशाल्लाह, चारों पीस आपके हेल्दी एक्टिव हैं, हर लिहाज से ओके हैं। ठीक है, ये देख लें। अब मैं कार्गो के लिए निकलने लगा हूँ। ठीक है, बाकी डिटेल मैं आपको जाकर इंशाल्लाह भाई को सेंड कर दूँगा।